قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز میں سارے مل کے پڑھ لو السلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ گونج پا دیو السلام علیک یا وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافی روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار مدحا سرور کائنات فخر موجودات مصدر کائنات وجہ کائنات صدر بزم کائنات باعث تخلیق کائنات جنابی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انتہائی عزیز القدر واجب القدر جملہ علماء کرام نعت خوانا نشری لسان نقیب محفل بانیان محفل معززین علاقہ مہمانان گرامی عزیز القدر واجب القدر حاضرین و سامعین تمام احباب نو السلام علیکم ورحمۃ اللہ اج دا یہ خوبصورت اجتماع بسلسلہ محفل میلاد مصطفیٰ آپ احباب اس علاقہ مین جی ٹی روڈ رانا ٹاؤن گاؤں کالر دے اندر انعقاد پذیر ہے میں انتہائی شکر گزار ہاں اج دی اس محفل مقدسہ دے تمام بانیان دا بالخصوص بانی محفل چوہدری محمد جاوید جٹ صاحب اور دیگر تمام جٹ برادران دا چوہدری غلام رسول جٹ صاحب دا بھی نام لکھے چوہدری عاطف جٹ صاحب اسکر علی جٹ صاحب ارسلان جٹ صاحب حاجی وقاص صاحب اور دیگر تمام معاونین محفل کا بھی شکر گزار ہاں آپ احباب نے مل کے نبی کریم دی عبزم اللہ دے اس گھر دے اندر سجائی ملنو اور آپ احباب نے نبی کریم دے ذکر خیر کا موقع بھی مل گیا دعا ہے کہ اللہ رب العزت انہاں راتاں دا صدقہ جنہیں حضور نے گارے ہیرا اور گارے سون دے اندر گزاریاں اور صدقہ شب معراج دا صدقہ شب برات دا رب تعالیٰ ساری یہ میلاد والی یہ محفل والی رات قبول فرما لوی اور ساڈے سارے واسطے بخشی دا ذریعہ بھی بنا دے گے اور میرے انتہائی واجب القدر جناب محترم محمد ادریس حسین گل صاحب آپ نے مینوں حکم فرمایا میری بھی حاضری ہو گئی نقیب ملت اسلامیہ جناب محترم غلام غوث نقیبی صاحب جلوہ فروز نے میں دعا کراں گا کہ رب تعالیٰ نبی کریم دے لطف دا صدقہ انہاں میرے ویراں دے لطف دے اندر مزید برکت عظیم عطا فرمائے علماء اہل سنت تشریف فرمانے بزرگ تشریف فرمانے رب تعالیٰ نبی کریم دے اقبال اور عزتاں دا صدقہ انہاں دی عزتاں دے اندر مزید عروج وسعت اور بلندی عطا فرمائے آپ احباب بھی عشاء دی نماز تو لے کے ہون تک اللہ دے گھر دے اندر تشریف فرماؤ میں دعا کراں گا کہ یا اللہ اس محفل وچ بیٹھ کے جن نے جتنے سانس بھی لے نے عبادت ہی لکھ دے بڑے خوشبخت ہو اللہ نے تو توفیق عطا فرمائی جٹ برادران نے مل بیٹھ کے نبی کریم دی بزم دا اہتمام کیتا گاؤں والے سارے تشریف بھی لے کے آئی اللہ کریم نبی کریم دے جوڑے پاکاں دا صدقہ تو ہر قدم دے بدلے ہر ساہ دے بدلے نیکیاں دے ذخیرے عطا فرمائی قرآن مجید فرقان حمید دی آیت مبارکہ پڑھی اللہ نے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ اللہ نے اس آیت پاک دا آغاز لفظ قل تو فرمایا قل یہ دا آسان جا ترجمہ اللہ نے فرمایا کملی والے لب کھولو تے مٹھا جیا بولو لب کھولو تے مٹھا جیا بولو
एक ही आयत पाक नहीं कि अल्लाह ने लफ्ज कुल तो आगाज फरमाया, इतने ही अल्लाह ने नहीं फरमाया सोने तुसी बोलो। मैं खादमा उलमा दा इन्हां दे दामन दा आसरा लेके मैं एक दो बात सुनावन आया। कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर बेशतर आयात बयनात ऐसिया ने कि अल्लाह ने लफ्ज कुल तो आगाज फरमाया। किधरे अल्लाह ने फरमाया उल उहिया इलैया, इथे भी लफ्ज कुल है। किधरे फरमाया उल या अय्युहल काफिरून, इथे भी लफ्ज कुल तो आगाज है। किधरे अल्लाह ने फरमाया उल अऊजु बिरब्बिल फलक, किधरे उल हुवल्लाहु अहद, उल अऊजु बिरब्बिन नास, इथे भी लफ्ज कुल तो आगाज है। अल्लाह करीम बार बार कुरान मजीद के अंदर फरमा रहा सोने तुसी बोलो। कलाम रब दा, कुरान रब दा, अल्लाह अपने कलामे पाक के अंदर हुजूर नूं फरमा रहे ने कि कमली वाले तुसी लब खोलो ते मिठा जिहा बोलो। अर्ज कीती या अल्लाह तुसी आप बोलो, साडा भी ते जी करदा ना असं भी अपने परवरदिगार दी बोली सुनी है। तो अल्लाह ने दसिया कि दुनिया वाले हो ते जग वाले हो, मैं किवें बोलां, मेरी ते अपनी जुबान ही कोई नहीं। अर्ज करिए या अल्लाह जे तुहाडी जुबान ही कोई नहीं सी ते ए 30 सिपारे कलामे पाक ए कुरान मजीद कलाम ते तेरा ही है ना, फरमान ते तुहाडा ही है। या अल्लाह जे तुहाडी जुबान ही कोई नहीं ते केड़ी जुबान नाल कलाम फरमाया। अल्लाह ने दसिया मेरे मुहम्मद अरबी दे गुलामो, मेरी अपनी तो जुबान कोई नहीं, हाँ एक ही जुबान बना के मैं अपने यार दे दहने पाक च रख दी है। ते फरमाया कमली वालिया साडा इरादा बनेगा असी बोल लिया करांगे, तेरा जी की दा तू बोल लिया करी। जुबान एक ते बोलन वालिया हस्तियां दो नहीं, उस जुबान चो कदे खुदा बोले ते उस जुबान चो कदे मुस्तफा बोले। अगर कोई सुन के परेशान हो गया तो मैं ओदे वास्ते आसानी पैदा कर रहा। सिहाबा फरमाते सन कि असा कुरान भी उस जुबान चो सुनिया ते हदीसे मुस्तफा भी उस जुबान चो सुनी। कुरान भी उस जुबान चो ते हदीस भी उस जुबान चो सिहाबा फरमाते सुनी। इतने मेरे नबी की वंड है ना कि मेरे नबी ने बोल के आप दसिया सिहाबा आ मेरा कलाम है ते आ मेरे अल्लाह का कलाम है। ये मेरा कलाम सी ते ये मेरे परवरदिगार का कलाम है। इतने हुजूर नहीं दसिया ना। अल्लाह बार बार कुरान मजीद के अंदर यार नूं कहंदा सोने तुसी बोलो। किला कालर दे रहन वाले हो तो कुरबो जवाब तो आवन वाले हो, यार की बोली सोहनी होवे ना तो जी करदा यार बोलता रवे ते मैं बोली सुनदा रवा। बस मेरा यार ही तो मेरा महबूब ही बोलता रवे तो मैं महबूब की बोली मैं ही सुनता रवा। उत्थे भी यारी का मामला इतना ता ही ओला कहता सोने तुसी बोलो। एडी मिठी यार की बोली है, 9 साल का बच्चा माई ने उंगली ने लगाया तो टूरी टूरी नबी करीम की बारगाह च लैके आ गई। चेहरे वाल वेख्या हजूर ने फरमाया अम्मा इधर आना, मैं कायनात रोंदे तो चुप करा मनाया। मैं तो कहे ना तो रोंद चुप करा मनाया, तो तू क्यों पी रोनी है। तो माई पुत्र वाले इशारा करके कह लगे सोने रोवा ना तो की करा, ये 9 साल का हो चलिया तो मेरे कन्न तरस गए ने, कभी मेरा पुत्र मैनू अम्मा आखे। यदा बाप रोंद है कि कभी वह पुत्र उन्होंने बाबा आखे। बहन तरस गई कि वीर कभी तो साढ़े नाल गल करे ना। नबी करीम ने फरमाया बीबी होया की है। तो माई रो के कह लगी सोने मेरा पुत्र 9 साल का हो चलिया, ये बोलता नहीं, ये गुंगा है सोने, एक गुंगा एक कमली वाले। हाथ जोड़ के कहन लगे कुछ करो ना कमली वाले, कुछ कर माई दे अकीदे तो सदके जावा। उस सहाबा जड़े मक्के चो बसते सन अपने गली चो अपने इलाके चो अपने घर चो बाहर निकलते हैं तो सामने बैतुल्ला अल्लाह का घर है, मगर किताबा पढ़ के देख लो इन्हों जदों भी किसी शह की लोड़ पई काबे नहीं सन गए, काबे वाले दे महबूब की बारगाह वल तुर पे, क्योंकि इन्हों का ईमान से कमली वाला जिन्होंने तू ना देवे तेरा अल्लाह भी नहीं देने वाला। रब उन्होंने ही देता जिन्होंने मोर हुसैन का नाना लगा के दे दे। ताइयों ते माई ने पुत्र उंगली ना लगाया तो हुजूर दे सामने लिया के बिठा के कह लगी मेरा पुत्र गल्ला नहीं करता, एक गुंगा है सोने ते कुछ करना सोने। माई दे अकीदे तो सदके ही जाइए, कह लगी सोने कुछ करो ना। नबी करीम ने अपना यदुल्ला वाला हाथ बच्चे की ठोड़ी ते नीचे रखा तो वह चेहरा थोड़ा जा ऊपर उठा के ना मैं बिला तशबी अर्द करा तो अख अख बिच पा के तके आसू भाई अज सुभान अल्लाह बोलना पैना है। सुन्नी मां का पुत्र बोले सुभान अल्लाह। भाई अदरीस गेल साहब ने बड़ी पुरानी रफाकत है भाई, इन्होंने कहना कि साढ़े पिंड आई होना तो देखो बंदे नहीं ना बोले सुभान अल्लाह।
अज इंज दी बोलो सुभान अल्लाह के मैं एक जुमे दी तकरीर भी करके कल फिर दो तीन तकरीरां ने परसों बावल नगर जाना है मुरीद के भी रख बोली दा ऐलान कीता है हजरत साहब ने ते सारा सफर भी करना हुंदा जगराते भी ने ते हुजूर दी महफिलां च ड्यूटी भी लग गई है तुसी तुहाडी ड्यूटी सुभान अल्लाह कहन दी है तुसी इंज दी बोलो कि सारी थकावट उतर जाए। नबी करीम ने उस बच्चे का चेहरा थोड़ा जा ऊपर उठाया ना उनकी आंखों की मस्तियां मत पूछ मैं कदे डूब जाते हैं। हुजूर ने उस बच्चे नु बड़े प्यार नाल फरमाया है गूंगा है मगर मेरे नबी ने फरमाया बोलता नहीं ते बच्चा चुप जिवें कई जट अजे तक नहीं चुप बच्चा भी चुप। दूसरी मर्तबा मेरे नबी ने बड़े प्यार नाल फरमाया हुजूर ने फरमाया चल हुन बोले अभी करना नौजवानों कालर पेड़ रहने वाले खुरबो जवान थुआ मन वाले नबी करीम ने गुंगे बच्चे नु फरमाया चल होना बोले अभी खरना ओ बच्चा जड़ा नौ साल तक नहीं सी बोले आओ आज मेरे नबी ने बुलाया बच्चा गल्ला पिया खरदा उस बच्चे ने गल्ला करनिया शुरू कर दी थी आओ आज गुंगा बच्चा भी बोल पिया मां ने वेख्या मेरा पुत्र पिया बोलदा है ओदी मां ने दौड़ के आके पुत्र नु सीने ना लगाया रो के कह लगी वे पुत्रा सोने वांगू मैनू कभी मिठा किसे बुलाया ही नहीं ते मैं बोलिया ही नहीं और सोने दी एडी मिठी बोली है कि जेड़े कदे नहीं ना बोले फिर जब माही बुलावे ते ओ भी बोल पैंदे ने ओदे जिक्र दा भी ऐसी तसीर ते ऐसी लज्जत है कि हुजूर दा जिक्र सुन के सुन्नी मामा दे पुत्र भी उच्चा बोलदे ने सुभान अल्लाह उच्चा होर उच्चा हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह। मेरा जी करना मैं पढ़ जावा या पत्थरा तो कले में पड़ा जान दाए ते सुकिया खजोरा उगा जान दाए वो पत्थरा तो कले बजुर्गां नूं ते वडेरियां नूं मैं नहीं कहांगा जी बाबा जी तुसीं भी हाथ उठाओ इन्हां तों इलावा जिन्ने बैठे रहे ना सुन्नी मामा दे पुत्र दोवें हाथ इस तरह उठावन। अज असीं इत्थे जट बन के नहीं आए असीं आए हां हुजूर दे गुलाम बन के जेड़ा नबी करीम की गुलामी ते नाज करदा ना अज हुजूर दी नाद भी उच्चे जी करके पड़ेगा हाथ बुलंद ते अखियां बंद आओ सारे मिलके पढ़ लईए ओ पत्थरा तो कले भी नहीं ना जिम्मे पढ़ लो हाथ चुके पढ़ना पैना है
इस वास्ते मैं हाथ चुका रहा कि कल कयामत दे दिहाड़े अल्लाह और जो जुबान बंद हो जाएगी ना ते अल्लाह तेरे हाथ को पूछेगा दस तेरे नाल की करदा रहा है ते हाथ आखे या अल्लाह इनू माफ कर दे जो भी करदा रहा है। वह जो पिंड कालर मस्जिद के अंदर हुजूर दी महफिल सी ना मैं उच्चा हो के तेरे माही दी नातां पढ़दा रहा मैं इनू माफ कर दे इस हाथ नू इत्थे ही रखो ते बख्शी दा जरिया बनाओ इत्थे ही रखो उठाओ ना हाथ इत्थे रख के सारे मिलके पढ़ लो पत्थरा तो कले मगर मैं पढ़ के अपने मुकद्दर बुलंद करने ने तुसा पढ़ के अपने मुकद्दर बुलंद करने ने हुण मैं स्पीकर तो हट के पूछांगा ओ पत्थरां तो कलमे उच्चा उच्चा सोना पत्थरां तो कलमे ते सुकियां खजूरां ते डुबे हुए बेड़े ते सोना गुंगियां तो गल्ला करा जान दई करा जान दई एडी मिट्टी यार दी बोली है रात इको ही महफल है ते मैं कहा जी इको ही महफल है रात अज तुहाडे मेरे सी है तुसी होना ही मठा पे बोल दियो सुभान अल्लाह कई बंदे दा रंग उड़ गए लगदा फजर पढ़ा के या फजी जान गए मगर मैं नहीं नहीं भाई बंदे फिर भी कभी आना जाना ही होंदा है जान छेती छड़ देवांगा मैं एडी मिठी यार दी बोली है ना नबी करीम तशरीफ फरमा ते एक पेंडू करीब तो गुजरिया ते गुजरदिया कहन लगा जी सुनिया नबी हो हुजूर ने मुस्कुरा के फरमाया हाँ मैं अल्लाह दा आखरी नबी और रसूल बन के आया ते पेंडू कहन लगा जी जे नबी हो ते नबी ते मौजदे लेके आउंदे ने ते तुसीं भी तो कोई मौजदा दिखाओ ना मेरे आका ने मुस्कुरा के वेख के फरमाया मैं कोई लेके मौजदे ते नहीं ना आया मैं बन के मौजदा आया तू अपनी मर्जी दा मंग मैं तेरी मर्जी दा दिखा देना तू अपनी मर्जी का मांगना मैं तेरी मर्जी का दिखा देना उस पेंडू ने सुने ना दाएं बाएं देखा की मंगा की मंगा ओ सामने उन्हें देखा एक किकर का दरख्त बाबूल का दरख्त उस दरख्त उस पेंडू की निगाह पै गई हजरत अलामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने कि पेंडू ने दरख्त वाल देखा तो कहन लगा जे नबी हो ओ दरखत नूं बुलाओ ना ते तुहाडे आखे लग के दरखत तुहाडी बारगाह च आवे तुहानू सजदा करे ते कलमा तुहाडा पढ़े ते जे ओ कलमा तुहाडे आखे लग के ते आवे ते सजदा करे ते कलमा पढ़े जे ओ कलमा पढ़े ते मैं भी कलमा पढ़ लवां हुजूर ने मुस्कुरा के फरमाया उन्हें आ जाना है ते कलमा पढ़ लेना ते तू जरा कलमा पढ़न दी तैयारी कर कहन लगा जी बुलाओ उन्हें हुजूर ने फरमाया एक गल याद रखी मैं बुलाया ना दरखत नूं आ जाना मैं बुलाया ते उन्हें आ जाना तू अपना काम जारी रख खिच तारा मैं बुलाया ते उन्हें आ जाना है ते कह लगा फिर हुजूर ने फरमाया तू जा ना ते पेंडू वेख के कहन लगा जी मेरे आखे लग के कदों दरखत आवेगा हुजूर ने फरमाया तेरे आखे लग के आवे ना आवे तू मुहम्मद दा डाकिया बन के जाना है ना
तू ते मेरा पैगाम लेके जाना है, मैं बुलाया थे उन्हें आ जाना है। फिर तू कहना है कि तुसा ते दरखत ने पहले कोई मशवरा ते सलाह ते गठजोड़ करके रखी सी। फरमाया तू जा, ते कह लगा जी मैं जाके की कहवा, मैं जाके की कहना है। कौन है अंधेवाली ने फरमाया नो जाके आखी तेन कमरी वाले पे फुलाउंदे नी, जाके आख तेन कमरी वाले फुलाओ रे। हुन पेंडू दरख्त वाल टुरदा जा रहा, टुरदा जा रहा, कदे दरख्त वाल वेखदा, कदे मुड़ के मेरे नबी करीम दा चेहरा वेखदा, कदे दरख्त वाल वेखदे, कदे मुड़ के नबी करीम वाल वेखदे। वो पेंडू टुरिया टुरिया जेड़े वेले दरख्त दे करीब आया, उस पेंडू ने दरख्त दे नाल इंज करके लब लगाए, जिवें इंसान किसे दे कन विच गल सुना दे। ते पेंडू कहन लगा दरख्त उमरे दा टिकट निकल आए ना, तो यह हज की दरखास्त मंजूर हो जाए, पूरे पिंड च मिठाई तकसीम कर दे, देगा पका के बनता, मेनू सोने ने बुलाया। उस दरख्त की मस्ती का की आलम होगा जिन्होंने पता लग जाए मैंने ओ कमली वाले बुलाए। पेंडू ने आख्या ना तेनों सोने बुलाया, तो दरख्त ने दौड़ लगा दी। तो पेंडू कहन लगा ठहर जा मैनू भी नाल ही ले जा, तो मुड़ के कहन लगा तू आराम ना ला मैं जल्दी जाना मैनू सोने ने बुलाए। दरख्त की दौड़ लग गई, दरख्त पहले आ गया तो पेंडू बाद आया। दरख्त ने आके हजूर ने सजदा किया, कलमा रसूल अरबी का पढ़िया, कलमे की आवाज आई, तो मेरे नबी ने फरमाया पेंडुआ हुण की ख्याल ही, ते कहन लगा जी इनू वापस भी भेजो, इनू वापस भी भेजो, फिर कलमा पढ़ांगा। तवज्जो, मेरे नबी ने बोल के नहीं फरमाया कि जा वापस चला जा, ना उंगली का इशारा भी नहीं किया। नबी करीम ने मैं बिला तशबीह अर्ज करा अपनी एक अख का अबरू मुबारक हिलाया, अबरू मुबारक दा मेरे माही ने दरख्त नूं इशारा कीता, ते हदीसे पाक दी इशारा चाहुंदा है। ओ दरख्त मेरे नबी नूं मुलाकात करके ते कलमा पढ़ के फिर इंज वापस चुरिया, इंज वापस चुरिया। ए जिवें असीं अपने मुर्शिदां दी कदम बोसी ते दस्त बोसी करके पिछा भी नहीं करदे, उवें ही वापस नहीं आउंदे। दरख्त भी उवें ही वापस आया, उन्हें मुड़ के मेरे नबी नूं पीछा ही नहीं कीता। नौजवान, मेरे नबी ने इशारा कीता, दरख्त पहले वाली जगह ते आके फिर लग गया। पिंड खालर दे रहन वाले आओ, कुरबो जवान तो आवन वाले आओ, दरख्त आके पहले वाली जगह ते फिर लग गया। मगर हुण फर्क इन्ना पै गया है, अगे ओदियां टहनियां यकड़ियां सन, हुण टहनियां झुक गईयां, बजदा न कहता है। वो दरख्त दूसरे दरख्तों को कहता जाएगा आ जाओ, आके मेरी दीद कर लो। वो जैसे कमली वाले ने रब ने अरशा से बुला के मिले सी, उस नबी ने मैनू अपने कोल बुलाया है। आओ आके मेरी दीद करो ते मेरा तवाफ करो, जिस नबी ने रब ने अरशा से बुलाया सी, उस नबी ने मैनू अपने कोल बुलाया है। एडी मिठी बोली है ना, आ जेड़े कदे नहीं ना बोले,
ਉਹ ਵੀ ਬੋਲ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਟੁਰੇ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਬੁਲਾਵੇ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਦਰਖਤ ਆਪਣੀਆਂ ਜੜਾਂ ਉਖੇੜ ਕੇ ਜੜਾਂ ਸਮੇਤ ਹੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਅਲੱਦਾ ਅਲੱਦਾ ਤਕਰੀਰ ਨਹੀਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। अल्लाह ने फरमाया कुल सोनिया बोल ऐलान कर दे या अल्लाह की इन कुन तुम तो हिब्बून अल्लाह। अल्लाह ने फरमाया कमली वाला इन्हां नूं कह दे कि जे तुसी अल्लाह नाल प्यार करदे हो जे तुहाडा दावा इना कि असी अल्लाह वाले हां ते रब रब करने हां ते रब नाल प्यार भी बड़ा करने हां। अल्लाह ने फरमाया सोनिया इन्हां नूं कह दे कि अपने दावे दी दलील भी देवो या अल्लाह दलील की है। अल्लाह ने फरमाया फत्तबिउनी इन्हां नूं कह के इत्तेबा करना कमली वाले दी फरमा बरदारी करना रब दे माही दी इतायत करना मुस्तफा दी। या अल्लाह फिर अल्लाह ने फरमाया युहबिबकुमुल्लाह फरमाया पहले ये रब नाल प्यार करदे सन जदों ओदे मुस्तफा दी फरमा बरदारी ते इतायत मुस्तफा करनगे फिर रब इन्हां नाल प्यार करेगा। नहीं ना समझे फिर भी बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह ने फरमाया सोने ऐलान कर दे के जे अल्लाह नाल प्यार करदे ने ना ओदे माही नाल प्यार करन। मैं आसान करके समझावन दी कोशिश करा। अल्लाह फरमाया जे इन्हां दा दावा है ना कि असी रब रब करन वाले हां ते रब नाल बड़ा ही प्यार करने हां इन्हां नूं कह दे ओदे यार दे नारे मारिया करन फत्तबिउनी ओदे यार दी फरमा बरदारी करन। या अल्लाह फिर की अल्लाह ने फरमाया पहले ये रब नाल प्यार करदे सन जदों ओदे माही नाल प्यार करनगे रब इन्हां नाल प्यार करेगा फिर अल्लाह इन्हां नूं इनाम इंजदा देवेगा कि इन्हां नाल प्यार करेगा। अल्लाह ने फरमाया मैं खाली प्यार ही नहीं करांगा वयक फिर लकुम ज़ुनूबकुम फरमाया वो जड़ा मेरे माही नाल प्यार करेगा मैं ओदी जिंदगी दे सारे काले गुनाहां ते अपनी रहमत दी चिट्टी चादर पा देवांगा ते माफ कर देवांगा। इस आयते पाक ने बिलखसूस पता भी उन इन्हें दसिया कि वो रस्ता जेड़ा खुदा तक जाता है ना वो रस्ता जेड़ा जेड़ा खुदा तक रस्ता जाता है वो सीधा नहीं जाता मदीने होके जाता है कमली वाले दे बूए दे सामने तो गुजर दे। हुन मेरा जी करदा इहदा तर्जमा मैं हजरत सखी सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह दे कलम तो सुनावा। चलिए बाबे दे दरबार से तुसी नहीं बोले चलो फिर कदे चले जावांगे। मैं दुआ करांगा उलमा सना खान मुस्तफा तशरीफ फरमाने ए आमीन फरमा दे मैं दुआ जल्दी कबूल हो जाए। या अल्लाह जेड़ा आज इस मस्जिद च बैठ के उच्चा बोले सुभान अल्लाह रमजान शरीफ आ गया अपनी अम्मी नाल उमरे दी तौफीक अता फरमा। मौला तेरा की जाता जरा इस तो भी उच्चा बोले सुभान अल्लाह रात घर जाके सोवे ते खाब च कमली वाला माही तशरीफ लेके आ जाए। मौला जेड़ा एस तो भी उच्चा दोवें हाथ चुक के बोले सुभान अल्लाह आज तो बाद अपनी अम्मी नू अम्मी जी आख्या करे। जेड़ा एस तो भी उच्चा हाथ चुक के बोले सुभान अल्लाह ऐसे ही महफल जागदे नबी दी दीद नसीब फरमा। एक बार फिर इवें बोलो सुभान अल्लाह आरिफां दे सुल्तान हजरत सखी सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह पीरे बाहू ने तर्जमा इंज फरमाया नारा पेरश
तबियों ने इत्तेबाए मुस्तफा करूँ। फरमा बरदारी रसूलुल्लाह दी करूँ, मैं बड़ा प्यार करांगा ते माफ भी कर देवांगा। अल्लाह फरमांदा मेरे यार दे बूहे ते आ जाओ। अल्लाह फरमांदा दरे मुस्तफा ते आ जा, मैं बड़ा प्यार करांगा। हुण लै चला मियां मुहम्मद बख्श दे दरबार वल, मैं लै ही जाना। तुसा ना बोलो सुभान अल्लाह, होर उच्चा बोलो, होर उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। इना को उच्चा बोलो के अगले साल महफिल तक फरिश्ते झुक झुक के एक दूसरे नु कहन, आ पिंड कालर दी ओ मस्जिद है जिथे सुन्नी मामा दे पुत्रा ने हुजूर दी महफिल सजाई सी, उच्चा बोल के गए सन सुभान अल्लाह। मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह दा तर्जमा इंज फरमांदे ने के कच्चा रंग एक कच्चा रंग ललारी चढ़दा लैंदा रहंदा, मगर इश्क नबी दा रंग मुहम्मद एक बार चढ़ जाए फिर ते नहीं ना लैंदा। अल्लाह कहंदा अपनी जिंदगी ते मेरे माही दी जिंदगी दा रंग चढ़ाओ। अल्लाह कहंदा मेरे यार नाल प्यार करू, मैं बड़ा प्यार करांगा। मेरे यार दे नारे मारो, अल्लाह फरमांदा मैं बड़ा राजी होवांगा। मक्के दे अंदर एक गोरा ते एक काला, और जेड़ा गोरा है ना मेरे नबी दा रिश्तेदार है, अबू लहब दा नाम है, ते हुजूर दा रिश्ते च चाचा लगदा है, ते 8 किलो सोने दा भी मालक है, ते रंग दा भी गोरा, बरादरी दा चौधरी, दुनिया दी इज्जत माला ते दौलत माला। अल्लाह फरमाया तब्बत यदा अबी लहब मतब, अल्लाह फरमाया ओ अबू लहब चौधरी तू बर्बाद हो जाए, तेरे हाथ टूट जान या अल्लाह, इत्ते सोना ही बड़ा है, इत्ते रंग दा गोरा ते जात दा चौधरी, 8 किलो सोने दा भी मालक है, ते रंग भी बड़ा सोना है, ते या अल्लाह तुसी फरमा रहे को तू बर्बाद हो जा, तेरे हाथ टूट जान। अल्लाह ने फरमाया ना ना मैनू सोना नहीं लगदा, अर्ज की दिया अल्लाह वजह की है, फरमाया एदा रंग गोरा होवेगा, ऐसा चौधरी ने मेरे यार दा रंग नहीं चढ़ाया। अल्लाह ने फरमाया मैनू एदा रंग सोना नहीं लगदा, अल्लाह ने फरमाया मैनू यार दे इश्क दा रंग सोना लगदा, अर्ज की दिया अल्लाह सोना कौन है, गाँव कालर दे रहन वाले कुर्बो जवान तू आवण वाले हो, मके देख मोहल्ले च छाती मारे, मेरे नबी दा चाचा ये बुलाओ बे इरसाद दा चौधरी 8 किलो सोने दा मालक है, ए दुनिया दी इज्जत वाला भी है दौलत वाला भी है। अल्लाह ने फरमाया सानो सोना नहीं लगदा, या अल्लाह सोना कौन है, आओ मके दे दूसरे मोहल्ले च छाती मार लईए, इक रंग दा भी काला है, जात दा भी गुलाम है, टूटी हुई जुती पाउन वाला ओदी कमर भी झुकी हुई है, ओदा लिबास भी तार थाओं रे, ओदी हालत भी दिल फिगाओं रे, ओदे चेहरे ते गर्दों को बारे, अल्लाह फरमाया एदे नाल ही प्यार है, क्योंकि एदा नाम बिलाल है। मक्के दा चौधरी, मैं कहन लगा सा सुभान अल्लाह बोलो। अल्लाह कहंदा मेरे यार नाल प्यार कर, जेड़े एवें ही उच्चे सन ना हुजूर ने नीवा कीता, ते हुजूर ने असली आशिकां नू काबे दी छत ते चढ़ा के बिलाल वर्गियां नू उच्चा कर दिता। इश्क करो मुस्तफा नाल, किसे बाबे आख्या जिन्ना इश्क नमाज़ां पढ़ियां ओ कदे नहीं मरदे,
आओ मेरे नाल हुन दाता साहब दे दरबार दे अकदस दे चल के देख लो, आओ रात दे किसे भी लम्हे दाता साहब जाके देख लो, कुरान भी मिलेगा पढ़न ते लंगर भी मिलेगा। लंगर ते बोलो सुभान अल्लाह, मगर मुकद्दरा वाले हैं ना हुजूर दा लंगर पकाने भी है ते खाने भी है जी। ठीक है इंशाल्लाह। आओ मेरे नाल हजरत बाबा जी खादम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह दे आस्ताने ते चल के देख लो, हुण ते बोलो सुभान अल्लाह। आओ किसे भी वेले ताजदार चूरा शरीफ दे दरबार ते चल के देखिए, मनना पै जाएगा कि जिन्ना इश्क निमाज़ा पढ़िया वो कदे नहीं मरदे, ते मर्दा दे दरबारा उते आ वेख ले दीवे बल दे। अल्लाह फरमांदा इश्क करो माही नाल, यार नाल इश्क करो। हज़रत पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह मुहद्दिस अलीपुरी आप फरमाते हैं कि मैं नबी करीम के रोज़े अनवर के करीब तो गुजरिया मदीना से, जो बाजी बात है अगर मैं सारी सुनावा तो वक्त लगेगा, मैं अजमत वालदैन और बाबा जी की भी गल सुनानी है। मैं थोड़ा इश्क जगा के ना तो फिर लैके जाना दरबार से। पीर जमात अली शाह साहब फरमाते हैं कि एक दिन ना मैं नबी करीम के रोज़े अनवर के करीब तो गुजरिया मदीना से, जो वेख्या एक दस साल का बच्चा हजूर के रोजे के करीब खड़ा है, गुंबद खजरा वाल वेखी जा रहा है, रोई जा रहा है, रोई जा रहा है। करीब जाके कह लगा पुत्र इतने पै रोना है, तेरी अम्मा तेन लभदी होगी, तेरा बाप उड़ीकदा होगा, तो घर वाले रूफा का परेशान होवे, तो जा घर चला जा। तो बच्चा बाबे का चेहरा वेख के कह लगा बाबा मैं कितने जावा, मेरा है ही कोई नहीं, मेरा तो जग बिच कोई भी नहीं। फरमान लगे बेटा दस रोटी खाधी या भुख लगी कि नहीं लगी, तो बच्चा रो के कह लगा बाबा जी की दसा तीन दिन गुजर गए मैं खाधा भी कुछ नहीं। तो फरमाया इतने की करना है, तो कह लगा बाबा मैं तीन दिन गुजर गए मेरा कोई भी नहीं, तो मैं खाधा भी कुछ नहीं, अज मैं हजूर का परौना बनया ना, तो मैं अज आके अर्ज की कमली वाला मैं तेरे दर से आया, जिदा कोई भी नहीं वह तू तो बन के आया ना सो, अज यार रसूल अल्लाह मैं तुहाड़ा परौना बनया। पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह ने उस बच्चे का दामन पकड़िया, तकरीब जेड़ा भी घर सी या होटल कह लो बाबा जी उत्थे लैके आ गए, जमात मंजिल जी लैके आ गए बाबा जी। तो मुरीदा नूं कहन लगे बच्चे नूं गुसल करवा के कपड़े पहनाओ, कपड़े पहनाए गए सामने बिठाया, बाबा जी कहन लगे इहदे वास्ते खाने का बंदोबस्त करो, बच्चे खादा कुछ नहीं। इन्ना दिनों का भुखा बच्चा सामने खाना आया ना, इन्ना दिनों की भुख भी है, दुनिया से कोई भी नहीं, बच्चे नूं ये दुख भी है। जिन्हां दे मां ते बाप ने ना कदर करया करो, कदर करया करो अपने मापिया दी, उन्हां कोलों पुछो जिन्हां दे सिर ते मां और बाप दा साया ही कोई नहीं। बच्चे दे सामने खाना आया, ते पीर जमात अली फरमान लगे बेटा तू मैनू पहचाने, मैं कौन है? बच्चा कहन लगा बाबा जी मैं नहीं पहचानिया। फरमान लगे पुत्र मैं पाकिस्तान चो आया, ते मैं सुनिया दा बड़ा बड़ा पीर हाँ, मेरे नाम पीर जमात अली शाह, मेरे हजारा मुरीद ने, ते पुत्र तू खाना खा ना, ते मैं जे तू कमे ते तेनू पाकिस्तान ना नाल लै चला, अपना पुत्र बना के रखांगा, ते जदों मैं तेनू अपना बेटा बना के रखांगा ना, ते लोग तेरे हाथ भी चूमिया करनगे, तेनू लोग बड़ा प्यार देवनगे, ते तेनू माँ वाला प्यार भी लभेगा, तेनू बाप वाला प्यार भी लभेगा, तेनू कपड़े भी लभणगे, तेनू खाना भी लभिया करेगा। भाई अदरीस साहब बच्चे ने ना ये पहला निवाला तोड़ के ना ये रोटी दा ते अपने लबां दे करीब लिया, अजे खादा नहीं। ते पीर जमात अली फरमान लगे पाकिस्तान ना चलिए, सारा कुछ लभेगा। बच्चे ने लुकमा जिहड़ा लबां दे करीब लिया ना खादा नहीं, उन्हें खादा ही नहीं, तिना दिन की भुख भी मगर खादा ही नहीं, वजह की सी? दस साल के बच्चे ने पीर जमात अली शाह दा दामन पकड़िया, नबी करीम दे रोजे ते लैके आ गए, आऊं उस बच्चे दे इश्क तो सदके जावा, कह लगा पापा दस तेरे पाकिस्तान च मां वाला प्यार भी लभेगा, बाबा जी फरमान लगे वे हाँ लभेगा, कह लगा बाबे वाला प्यार भी लभेगा, फरमान लगे वे लभेगा, कह लगा कपड़े भी लभण गए हाँ लभण गए, खाना भी लभ्या करेगा, फरमान लगे वे लभ्या करेगा। उस बच्चे दे इश्क तो सदके नबी दे रोजे वाल इशारा किया, कह लगा बाबा उठे नबी दा रोजा भी लभे, दस तेरे पाकिस्तान च नबी करीम दा रोजा भी लभेगा। पीर जमात अली
ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੇ ਦਾਮਨ ਛੁਡਾਇਆ ਦੌੜ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਟੀਮ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਵੇ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਿਆ ਖਾਣਾ ਤੇ ਖਾਈ ਜਾ ਮੁੜ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵਾ ਵਾ ਰੱਖ ਆਪਣਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖ ਲੈ ਮੈਂ ਖਾਣੇ ਬਗੈਰ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਵਾ ਮੈਂ ਕੱਪੜਿਆਂ ਬਗੈਰ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਵਾ ਮੈਂ ਅੰਮਾ ਬਗੈਰ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਵਾ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਬਗੈਰ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਵਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਮੁਸਤਫਾ ਘੋਲ ਕੇ ਪਿਲਾਇਆ ਸੀ ਇਸ਼ਕ ਮੁਸਤਫਾ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਪਿਲਾਇਆ ਸੀ ਬੱਚਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਬਗੈਰ ਰਹਿ ਲਵਾਂਗਾ ਮਗਰ ਮੈਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਤੇ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਬੱਚਾ ਨਾਲੇ ਦੌੜਦਾ ਜਾਂਦਾ ਜਾਵੇਗਾ ਨਾਲੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜਾਵੇਗਾ ਸਦਾ ਬਸ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਵੀ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵੀ ਆਇਆ ਸਦਾ ਬਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ ਦੋ ਚਾਰ ਮਰਤਬਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਾਲਦੈਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾ ਕੇ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸਦਾ ਬਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਸੁਨੀ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕਹਿ ਦੇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸਦਾ ਬਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਰਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਪੜਾਂਗਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਤੇਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਦੁਬਾਰਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਰਾ ਮਾਰ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਗੋਡਿਆਂ ਤੇ ਭਾਰ ਪਾ ਕੇ ਉੱਚਿਆਂ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸਦਾ ਬਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਉੱਚਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਉੱਚਾ ਹੋ ਕੇ ਸਦਾ ਬਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸਦਾ ਮਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਆਓ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ 'ਚ ਗੁੰਬਦ ਦੇ ਖਦਰਾ ਲਿਆ ਕੇ ਅਤੇ ਤਸੱਬਰ ਗੁੰਬਦ ਦੇ ਖਦਰਾ ਦਾ ਕਰਕੇ ਆਓ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਸਦਾ ਬਸ ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬੜੀ ਨਾਜ਼ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸਦਾ ਬਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਚਲੋ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਮਰਤਬਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਸਾਰੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਾਦਰੇ ਤੱਕ ਸਕੂਨ ਰਵੇਗਾ ਮੈਂ ਬਾਬਲ ਨਗਰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਯਾਦ ਰਵੇਗੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਸਾਰਾ ਮਿਸਰਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆਓ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਸਦਾ ਬਸ ਅੱਜ ਸੀਨੇ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਸਦਾ ਬਸ ਦੁਬਾਰਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਜਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਜਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਰਸੂਲ
मामा ने गुरती जी इश्क मुस्तफा घोल के पिलाया सी। गिरा में कदर हजरात बेशुमार बातां जिदा कोई भी नहीं वास्ते सोना जी आया इन्हें। बच्चा रो के कहने लगा बाबा मैं की करना तेरे पाकिस्तान जाके खाना भी लगेगा रोटी भी लगेगी कपड़े भी लगेंगे माँ ते बाप का प्यार भी लगेगा मगर मैं की करना जैसे सोने का रोजा ही नजर ना जाए। थाइयों से आशक बोल के कहता जे कमली ਸ਼ਕੀਨ ਵਿਚਾਰੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਮਹਿਫਲ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਵੀ ਲੈ ਜਾਓ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਹੱਦਾਂ ਤੋੜ ਕੇ ਕਰਨਾ ਤੇ ਜੇ ਯਾਰ ਪਿੱਛੇ ਮਾਰ ਖਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਵੀ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਣਾ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਲੁਕਣਾ ਫਿਰ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਣਾ ਮੱਕੇ ਦੇ ਚੌਂਕ ਚ ਬਿਲਾਲੇ ਹਬਸ਼ੀ ਨੂੰ ਮਾਰਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਸਨ ਔਰ ਬਿਲਾਲ ਅੱਜ ਤੋਂ 1500 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮਾਰ ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਅੱਜ ਵੀ ਬਿਲਾਲੇ ਹਬਸ਼ੀ ਦੇ ਚਰਚੇ ਹੋ ਰਹੇ राजपाल खत्री नू जे कोई मारेगा ते मुहम्मदीन कहन लगा जेड़ा राजपाल नू मारेगा अंग्रेजा दी हकूमत दे हिंदू बड़े ताकतवर ने उस मारन वाले नू फांसी दा झूला ही लभेगा कदे कदे यार लई सूली भी चढ़ जाएगा सूली भी चढ़ जाएगा इश्क इंज दा पैदा करो जैसे मलक मुमताज कादर रहमतुल्ला लईदा इश्क इंज दा पैदा करके जाओ जैसे हजरत गाजी इलमदीन रहमतुल्ला लईदा इंज दा इश्क पैदा करो जैसे आमर चीमा शहीद रहमतुल्ला लई रहंदी दुनिया तक नाम कमा के टुर गए रहंदी दुनिया तक इंज दा जज्बा इंज दा इश्क पैदा करो कि ता कयामत कुफर नु ते नबी करीम ते गुस्ताखां दी जुर्रत ना हो सके उन्हां दा ए भुलेखा मुक जाए कि गाजी इलमदीन ते मलक मुमताज कादरी ते बाबा जी खादम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह दे गुलाम जम्मण वाली मावां जे बांझ नहीं होईयां नहीं अजे मावां बांझ होईयां साडियां मावां ने सानू जमदिया कान च अजान दे के दस्या वे पुत्रो तुहाडा आना भी नबी दे नां तों जे ते तुहाडा जाना भी रसूल दे नां तों जे ओ मौका मिले ते जाना कुर्बान कर दईए बाबा जी खादम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह दी अजमत तों सदके जावां आप दी नस्ले पाक तों सदके जावां गिरामी कदर हजरात अज नौजवान बच्चा बच्चा नारे मारदा ए ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत ऊंचा बोलो ताजदारे खत्मे नबूवत होया जे बच्चे बच्चे उठ के नारे मारदे रहे ताजदारे खत्मे नबूवत
ਉੱਚਾ ਉੱਚਾ ਠੰਡੀ ਪੈ ਜਾਏ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਨੌਜਵਾਨੋ 1956 ਈਸਵੀ ਦੀ ਤਹਿਰੀਕ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਇਹ ਰਾਵਲ ਪਿੰਡੀ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਨਾਰੇ ਪੇ ਮਜ ਮੇਰੇ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਨਾਰੇ ਰਾਵਲ ਪਿੰਡੀ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ बंद करके जेल च सुट दो कई मेरे नबी दे गुलामां नूं शहीद कर दिता गया हजारा की तादाद च कैदी बना के जेल खाने आ गए उन्हां विच इक 10 साल का बच्चा भी है वह बच्चा दे थाने च भी नारे मारदा ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत दे नारे वह 10 साल का बच्चा थाने च पिया मारदा होए जदों थानेदार ने सुनिया उस बच्चे नु बुलाया कह लगा मुर्गा बन जा बड़े ताजदारे खत्मे नबूवत दे नारे प्या मारना होए उस बच्चा मुर्गा बन गया कन पकड़ ले ते थानेदार ने जुती उतारी कह लगा दस तेनो किनियां जुतियां मारा बड़े ताजदारे खत्मे नबूवत दे नारे प्या मारना होए दस बच्चा तेनो किनियां जुतियां मारा मैं उस बच्चे दी मां तो सदके जावा बच्चे नो जन्म दिता 10 साल का बच्चा है 1956 ईस्वी की तहरीक रावल पिंडी का बाजार है ते थानेदार कह लगा दस किनिया तेनो जुतियां मारा उस बच्चे ने थानेदार वल वेखिया हस के कह लगा थानेदार अज उनिया ही मार ले जिनिया कयामत नु खा सकना हाथ चुके बोलो लबैक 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 या रसूल अल्लाह लबैक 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 या रसूल अल्लाह लबैक ईमानदारी नाल दसो ये जड़ा नारा है ना मेरे जड़े दोस्त पूरी दुनिया च कोई इंग्लैंड कोई अमेरिका वसदे ने वो कहंदे ने इत्थे भी नारे वजदे ने ए दुनिया दी किसे भी नुक्कर च नारा वजे साडे बाबे दे दर्जे ते अल्लाह बुलंद करदा ही होवेगा ओ बाबा जी हुसैन दा खादम बाबा जी खादम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह वो जड़ा बच्चे बच्चे दे दिल च इश्क मुस्तफा पा के आप टुर गया इश्क मुस्तफा बच्चे बच्चे नु नारा सिखा के आप बाबा जी अखां तो ओझल हो गए अल्लाह करीम बाबा जी दे शहजादियां नु ता देर सलामत रखे उन्हां दा ईमान सी के जेड़ा रसूल पाक तो इक रबा शहीद हो गया कमली वाले आ मैं यतीम हो गया जे नबी करीम ने जाबर नु सीने न लगाया फरमाया जाबर रो ना मैं तेनु लुत्फ वाली गल सुनावा अर्ज की दी कमली वाले हुक्म आवे मेरे आका ने फरमाया जाबर रो ना जेड़े वेले तेरे बाप अब्दुल्ला दी रूह अल्लाह दी बारगाह च पहुंची अल्लाह ने तेरे बाप दी रूह नु फरमाया अब्दुल्ला मैं तेरे ते बड़ा राजी
मरखिया मैं बड़ा राजी हाँ दस अब्दुल्ला अज की मंगना में तेरे बाप जरूर अर्ज की ला जे कुछ देना ही मैं बहुता नहीं मंगता मैनू एक बारी फिर जिंदगी दे मैं एक बारी फिर मुहम्मद तो कुर्बान हो जावा हूं पढ़ लो जेड़ा रसूल गल ते पक्के हो ना ते रिजवी तेरे जान सारे सारे पक्का आ रहा इलेक्शन का असा भी तो तैयारी करनी है ना साडा नारा ये वे ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद लबैक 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 या रसूल अल्लाह या सब भी तैयारी नौजवानों नु करानी है ते गल ते पक्के रिया जे ए जे तो ठप्पे दी वारी आनी रोंद ना मारया जे इथे रोंद मार के कब्र च टर गए ते रसूल अल्लाह नु केड़ा मुंह दिखाओगे नौजवानों मुल्की हालात देख रहे हो ना कोई ओनु चोर पिया साबत करदा कोई ओनु चोर पिया साबत करदा साडे बाबे नु कोई साबत करे तेरे किरदार तो ही सदके जावा सारिया जमातों वाले एक बार सिर जोड़ के कहते होंगे कि बाबा दे जलाल अपनी जगह है बाबा भी अमानतदार है कोई गल ही नहीं ऐसी तो जिदे किरदार ही ऐसा उन्होंने शहजादियों तो भी सदके जावा एक बार होर नारा मारो मैं ये शेर फिर पढ़ना है आखिरी दस मिनट के अंदर मैं बाप माप की शान सुनानी है ताजदारे खत्म नबूआ जे थोड़ा जा गोड़ियां ते पार पा के उठ के पढ़ो मेनू लुत्फावे ताजदारे खत्म नबूआ ओ ताजदारे खत्म नबूआ ताजदारे खत्म नबूआ जिंदाबाद जिंदाबाद हुण सुनो जेड़ा रसूल पाक तो कुर्बान हो गया जेड़ा रसूल पाक तो समझो योदी निजात दा सामान हो गया पढ़ोगे ना दो चार मरतबा यार रोंद ना मारो नौजवान जेड़ा रसूल पाक तो कुर्बान हो गया समझो ओदी निजात दा समझो भी नहीं पक्की गल ओदी निजात दा समान हो गया आओ दो चार मरतबा मिलके पढ़िए जेड़ा रसूल पाक तो कुर्बान हो गया अपने हाथों के झंडे ਪਹਿਲਾਂ ਚ ਵੇਖ ਲਓ ਓ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕੌਣ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਰੇ ਲਗਾਏ ਸਾਡੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਬੱਚਿਓ ਸਾਈਂ ਪਿੱਛੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੰਡ ਨਹੀਂ ਜੇ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦੇ ਸਾਈਂ ਪਿੱਛੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੰਡ ਲੱਗਣ ਨਹੀਂ ਜੇ ਦਿੰਦੇ ਓ ਬਾਬਾ ਜੀ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਇਹ ਜਾਂਦਿਆਂ ਜਾਂਦਿਆਂ ਹੀ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੇ ਤੁਰ ਗਏ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਵੀ ਸਾਲੇ ਪਾਕ ਹੋਇਆ ਕਰੋੜਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਫੜਿਆ ਕਰੋੜਾਂ ਬੰਦੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ ਇੱਧਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ ਇੱਧਰ ਆਲਮ ਕੁਫਰ 'ਚ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਆ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਗੁਸਾਖਾਂ ਦੇ ਕਾਫਿਰਾਂ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮਰ ਕੇ ਕਬਰ 'ਚ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਸ ਬਾਬੇ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਹਿਲਾ ਦਿੱਤੀ ਏ ਜੇ ਬਾਬਾ ਤਖਤ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ ਕੀ ਪੜਨਾ ਸੀ ਜੇ ਬਾਬਾ
बाबा जी संबदी से आ जाते फिर की बनना सी बाबा जी खादम हुसैन रिजवी रहमत तुला ले बाबे दे किरदार तो सदके जावा बाबा जी जरूर जांदियां जांदियां तेनू ते मैनू दस गई कि इस गल विच शक कोई नहीं कि जेड़ा रसूले पाक तो कुर्बान हो गया ये जेड़ा रसूल पाक तो ओ भवें बाबा जी खादम हुसैन रिजवी अमन ओ भवें अमर चीमा शहीद होवे ओ भवें मलका दा नौजवान मुमताज खादरी होवे ओ भवें गाजी इलम दीन होवे या कोई भी होवे शर्त ए वे जेड़ा रसूल पाक तो कुर्बान हो गया ये जेड़ा रसूल पाक तो कुर्बान नबी करीम जिहाद की तैयारी पे करते ने नबी करीम जिहाद की तैयारी करते मुजाहिदा दे नाम पे लिखते ने एक मई छे महीने का बच्चा लेके आ गई मेरे नबी की गोदी च रख के कह लगी कमली वाले मेरा भी मुजाहद आया जे सोने मेरे पुत्र मुजाहद का भी नाम लिख लो मेरे आका ने वेख्या छे महीने का बच्चा फरमाया या माँ असी जंग करन जा रहे हैं जा अपने पुत्र नू ले जा जवान कर मेरे दीन दिया खिदमत करेगा जे कोई जवान पुत्र है ओनू भेज ओनू ले जाइए रो के कह लगी सोने शौहर ना कोई जवान पुत्र है कमली वाले जवान होंगी ओनू भेज दी सोने मेरा छे महीने का पुत्र कबूल कर ले मेरा भी जी करदा मैं भी शहीद मां बना मेरा भी दिल करदा है जदों खयामत दा दिहाड़ा आवेगा जिथे बाबा जी खादम हुसैन रिजवी वर्गे खलोते होवणगे जिथे सारी कायनात दे शहीद दिया मामा खलोतियां होवणगियां मेरा जी करदा उस कितार च मैनू भी जगह मिल जाए कमली वालिया मेरा पुत्र नाल ले जा फरमाया अम्मा ये छे महीने का बच्चा लखी आई है तेरा पुत्र तीर चला नहीं सकदा ए छोटा तलवार उठा नहीं सकदा रख के कह लगी सोने फिर भी ले जा की होया तलवार चला नहीं सकदा ए तीर खा नहीं सकदा तीर चला नहीं सकदा खा दे सकदा मेरा पुत्र तीर चला नहीं सकदा खा दे सकदा है ओना मामा दा भी ईमान है सी के जेड़ा रसूल पाक तो कुर्बान हो गया हूँ बोलो सुभान अल्लाह जी नूं समझ आई ए नारे मार के नहीं जाना खाली ए सारा कुछ लंगर नाल लैके जाना अब वक्त करीब है ना तैयारी करो इंशाल्लाह इंशाल्लाह रिजवी तेरा नाम रहेगा हूँ बोलो सुभान अल्लाह फिर बोलो सुभान अल्लाह ओ सुनियो शेर ओ उच्चा शेरा तरह बोलो सुभान अल्लाह इश्क मुस्तफा नाल ले जाओ ओ जिन्होंने मारा खादिया अल्लाह ने मुकाम भी ओना नु ही दिते मर्तबे ओना नु ही मिले ना ओ फिरौन ने खुदाई दा दावा कीता मार ते ओनू पैनी चाहिदी सी नमरूद ने दावा खुदा दा कीता मार ते ओनू पैनी चाहिदी सी इब्राहिम वर्गे नु कदी आग च सुटिया जा रहा ईसा अलैहि सलाम वर्गे नूं कदी सूली ते टंगन दी तैयारी की जा रही है नबी करीम नूं कदी पत्थर पै रहे ताइफ च इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अनहु मेरे नबी दे डर दे नूं करबला च शहीद किया जा रहा जिन्हां ने मारा खादियां उन्होंने अजमतां लईयां वो किसी बाबे आख्या ना कि मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ने फरमाया लखां बेर बेरी नूं लगदे लखां बेर कुछ कच्चे ही झड़ जाते
जेड़े नाल पक्कन मुहम्मद सोयो रोड़े खांदे मारा उन्होंने पैदा ना जेड़े पक्के होंदे ने जेड़े कच्चे होंदे ने दौड़ जांदे ने मार ओ ही खांदे ने जेड़े इश्क मुस्तफा जो पक के आ जांदे ने। आइए मैं आखिरी बस जल्दी कोशिश करा कि 5-7-10 मिनट के अंदर माँ और बाप की शान सुनाव इंतजामिया वालों हुक्म है जिन्हों के मापे हयात ने कदर कराया जे जिन्हों के मापे टुर गए ने उन्होंने बख्शी की दुआ कराया जे उन्होंने कबर दियां ज़ियारतां करते रहा जे करते रहा जे।